हम सब ने मिलकर जो पीडीपी के 3 एमएलए हैं, मैं पीपल्स कॉन्फ्रेंस की तरफ से, ये एआईपी की तरफ से और शबीर कुल्ले साहब, टोटल में मिलाकर ये 6 एमएलए हैं। हमने एक रेजोल्यूशन आज स्पीकर साहब को दिया, ऑनरेबल स्पीकर साहब को। ये पीपल्स रेजोल्यूशन हमने इसका नाम रखा है। इसमें अनकंडीशनल, बगैर लफ्जों के हेर फेर, विदाउट टिंकरिंग विद द वर्ड्स, क्लियर कट हमने कंडेमनेशन की है 5 अगस्त 2019 कि ये रेजोल्यूशन हाउस के सामने रखा जाए, इस पर वोट किया जाए कि हम ये हाउस अनकंडीशनली कंडेम करता है 5 अगस्त 2019 को। और हमारी डिमांड है कि 370 को वापस लाया जाए, 35A को वापस लाया जाए और ये जो ह्यूमिलिएशन है हमें हमारी स्टेट वापस दी जाए। और जितने भी ये जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है हम उसको टोटल रिजेक्ट करते हैं। ये रेजोल्यूशन है। हमें लगा, हमने कल नेशनल कॉन्फ्रेंस के रेजोल्यूशन को तायीद की, हमने जल्दी से देखा कि ये शायद स्पेशल स्टेटस क्या है, लेकिन जब हमने बाद में पढ़ा और लोगों से जो फीडबैक आया कि साहब जो एनॉर्मिटी ऑफ ओकेजन था कि 2019 के बाद ये पहली असेंबली है, हिस्ट्री पूछेगी इस पहली असेंबली को कि अगर तब असेंबली नहीं थी, आप तो पहली असेंबली थी, तो वो जो जुल्म हमारे साथ हुआ जब हमारा सब लूट के ले गए, तो क्या ये रेजोल्यूशन आपने पास किया था? ताहम हम क्रिटिसाइज नहीं करना चाहते हैं, हमें कोई शौक नहीं है कि हम ये रेजोल्यूशन लाए। ये वर्डिंग है, या तो एनसी इसको सपोर्ट करे क्योंकि उनके पास 42 मेंबर हैं, फिर उनके पास आजाद उम्मीदवार भी साथ हैं, या वो ये रेजोल्यूशन पास करे और हम उस पर वोट डालें, या वो बताएं कि इस रेजोल्यूशन और उनके रेजोल्यूशन में क्या फर्क है। बाकी विदाउट, अच्छा एक और चीज बता दूं, कल हमने नेते खुलूस से उनको वोट दिया। आज सवेरे में उनके एक एमएलए का और उनका जो आला एक ऑफिस बेरर है कि भाई ये सब जो है बीजेपी की टीम है। इज दिस हाउ यू से थैंक यू? इज दिस द एनसी वे ऑफ सेइंग थैंक यू? बाकी हमें जो ये है, कल चीफ स्पोक्स पर्सन बीजेपी का बीजेपी का अमित मालविया साहब एक ट्वीट करते हैं और सराहना करते हैं एनसी की, वेलकम करते हैं कि उन्हें 370 छोड़ दिया, कि उनको भी जो अंग्रेजी उनको आती है, उनको भी लगा कि ये 370 के बारे में नहीं है, ये कुछ और, ये तो डायलॉग के बारे में है। आपको लगता है? और उसके बाद उन्होंने वो ट्वीट डिलीट किया। अब जब हम आ जाए, एक वीक रेजोल्यूशन पेश किया जाता है, विच इज अ ह्यूमिलिएशन टू द पीपल ऑफ कश्मीर, विच इज अ बिट्रेयल ऑफ द पीपल ऑफ कश्मीर और पीपल ऑफ J&K, in fact, that after 2019 we are here, we can speak on behalf of the people, and we get a watered down medley of words, polemical confusion, nothing else. और यहां से बीजेपी शोर कर रही है। क्या हम यहां शोर करने आते हैं? क्या हम चौथी क्लास के बच्चे हैं? एक वीक रेजोल्यूशन एंड नोबडी अलाउड टू स्पीक। व्हाई? बीजेपी शोर करती है, वो बंद करते हैं तो एनसी शोर करती है। ये क्या फिक्स मैच है? अगर ये फिक्स मैच नहीं है, हम बोलते हैं कि आप आकर इस पर जो है इस पर वोट दीजिए। और मैं अपने सब की तरफ से बोलता हूं, मैं फिक्स मैच बोल रहा हूं। अगर वो इसको वोट देते हैं तो हम उनसे माफी मांग लेंगे, अगर वो नहीं इस पर वोट डालते हैं तो फिर फिक्स मैच। ये हमारा क्लियर कट है। और बाकी मैं आपको बता दूं, ये जो 2024 की असेंबली है, इसका पावर कम है, ये यूटी है, लेकिन इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ 2019 इट इज द मोस्ट पोटेंट एंड पावरफुल इंस्टीट्यूशन। इट रिप्रेजेंट्स द विल ऑफ द पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, एंड द नियरेस्ट that people of Jammu and Kashmir can come to accept or reject 2019 is this assembly. If instead of unconditionally, unambiguously rejecting it, we put a gray area, yes, initiate dialogue, national unity, third para negates the first 2 paras जो उनका रेजोल्यूशन था। We can't do that. That will be traitorous. हम नहीं कहना चाहते हैं कि किसने वोट लिए 370 के नाम पर, वो छोड़ दीजिए, इलेक्शन खत्म हो गया। और मैं स्पीकर साहब को एक चीज बोलना चाहता हूं, हमारे सिर्फ 5 ही मेंबर है वैली से, टोटल हम इतने ही हैं, लेकिन ये एक हकीकत है, एनसी, बीजेपी और कांग्रेस को मिलाकर टोटल में जो उन्होंने है 45% वोट लिए। हम लोग बाय डिफॉल्ट 55% वोटों के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। ही कांट ब्रश अस ऑफ। इन्होंने रेजोल्यूशन लाया, बोला मैंने सुना ही नहीं। मैंने एडजॉर्नमेंट मोशन दी कि भाई हम डिस्कस करते हैं 5 अगस्त, कोई जिक्र ही नहीं। फिर हमने एक अमेंडमेंट उनको पेश की कि साहब जो है ये गवर्नर एड्रेस पर अमेंड किया जाए, 5 अगस्त की उसमें बात की जाए, पॉलिटिकल प्रिजनर्स की बात की जाए, पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट्स की बात की जाए और अफसपा की बात की जाए। सब हमने उसमें डाला, कोई जिक्र ही नहीं। और
आप देखिए, द मोमेंट वी पुट इन द रेजोल्यूशन, उसके ठीक 5 या 6 मिनट बाद असेंबली एडजॉर्न की जाती है। अगर ये और चुपके से जो वो गुड बॉयज की तरह एनसी वाले भी घर चले जाते हैं और गुड बॉयज की तरह बीजेपी वाले भी घर चले जाते हैं, अगर ये फिक्स मैच नहीं है तो क्या है? सो द टेस्ट ऑफ इट बीइंग अ फिक्स मैच और नॉट इज दैट इफ दे वोट फॉर दिस रेजोल्यूशन, लेट देम ब्रिंग द रेजोल्यूशन। हमें कोई शौक नहीं है मीडिया लाइमलाइट का। Let them bring in a resolution. We will not only vote for it, we will also apologize to them. If they don't, then it's a bloody fixed match, and it is a shame that the people of J&K. Problem ये हो गया है कि जम्मू कश्मीर के लोगों को इस असेंबली इलेक्शन में लगा कि उन्होंने दिल्ली को सबक सिखाया। अब मालूम पड़ रहा है कि दिल्ली ने ही उनको सबक सिखाया है, कि ये जो अंदर लोग बैठे हैं रूलिंग पार्टी में और जो अपोजिशन में वो बीजेपी वाले, वो दोनों चचेरे मेरे भाई हैं, उनमें कोई फर्क नहीं है। बाकी ये ड्रामा फिर ये उठते हैं, आई थिंक दिस इज अ बिट टू मच। वी आर नॉट इन क्लास 4, लेट अस बिहेव लाइक मैच्योर इंडिविजुअल्स एंड दिस इज अ प्लेस फॉर डिबेट। अब देखिए, आज ये खुर्शीद साहब थे, मैंने इनके खिलाफ लड़ा है, इनकी और मेरी पार्टी वहां लड़ी, लेकिन जब मैंने देखा कि इनको उन्हें दबोचा, मेरे से रहा नहीं गया एंड आई जंप्ड इन। ये जो एनसी वाले पिछले 2 दिनों से ऐसे दिखा रहे हैं, कुड दे नॉट कम टू द हेल्प ऑफ अ फेलो कश्मीरी? तब उनकी वो कहां गई? सब ड्रामा है। Let them prove, let their deeds now prove. Words enough, we have seen their words. It's full of false promises, traitors and betrayal, traitorous betrayal, nothing else. But tell me, where were they at the time? और जब मेरे पर हमला हुआ, तो मेरा छोटा भाई वहीद साहब, ये पॉलिटिकल लीडर हैं पार्टी दूसरे के, इनसे भी रहा नहीं गया, ये भी आए। But did one NC member come? नहीं। Why? उनका फिक्स मैच है, वो नारेबाजी करनी है, शाम को घर चले जाना है। So if the onus now to prove that it's not a fixed match is on them, let them bring this resolution or let them vote for it, either or. और मैं लोगों पर रखता हूं, let people today, we tell people to come on social media and say, do they accept this resolution, the people's resolution, or the watered down government resolution? अब वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है या गवर्नमेंट ऑफ J&K का है, ये मुझे समझ नहीं आ रही है। या उस पर करें या इस पर। हमने उस पर भी सपोर्ट किया नेते खुलूस से, अब नेते खुलूस से वो हम पर सपोर्ट करे। इसमें कौन सी एंटी कश्मीरी बात है, कौन सी एंटी इंडिया बात है? हम तो कॉन्स्टिट्यूशनली जो हमसे लिया गया है, हम बोल रहे कॉन्स्टिट्यूशनली वो वापस दे दीजिए और कंडेम कर रहे हैं। बाकी ये हमारी जो आपसे है विनती है। बाकी वी अपील ऑल ऑफ अस टू द पीपल ऑफ कश्मीर, प्लीज कम ऑन सोशल मीडिया एंड एंडोर्स दिस रेजोल्यूशन। एक और चीज सर, जो हमने उनको सपोर्ट भी किया, हमने उनको वोट भी किया, लेकिन उनको चाहिए था कि अगर उनको ये रेजोल्यूशन टेबल करना था, उनको चाहिए था कि जो हम इंडिपेंडेंट या पीडीपी जो कि पीएचडी के उनके मतलब साथी भी रहे हैं, उनको चाहिए था कि वो हमसे मशवरा करें ड्राफ्ट करने में। अगर ड्राफ्ट करने में अगर उनको हिचकिचाहट आती, अगर उनका ईगो उनके सामने आया, एटलीस्ट उनको हमसे सपोर्ट मांगना चाहिए था। एक सप्लीमेंट्री जो लिस्ट ऑफ बिजनेस के थ्रू जो है हमारे पास आए, इवन वहीद साहब 1-2 मिनट जो है उसके बाद वहां हाउस में आए, और मैंने जो है इनके पास ड्राफ्ट भी नहीं था, मैंने इनको फिर कहा इस तरह से जो है रेजोल्यूशन लाया गया। क्या ऐसा नहीं हो सकता था कि एनसी के पास पूरी मेजॉरिटी तो है नहीं, मतलब उनके पास ऑल्दो हैं 44 मेंबर्स, 1-2 मेंबर्स उनके जो है वो एब्सेंट थे कल, ऐसा भी हो सकता था। ऐसा भी एप्रीहेंशन था कि कांग्रेस के पास अभी कोई उनके पास कोई क्लियर स्टैंड ही नहीं है 370 के हवाले से, या उनका पता ही नहीं है, उनका पता ही नहीं। आम आदमी पार्टी ने जो है हमारे खिलाफ वोट किया है। अगर हम भी उसी तरह से जो है, अगर हम भी वोट नहीं करते तो कल ये रेजोल्यूशन कांग्रेस का पॉलिटिकली नहीं मालूम पड़ रहा है अभी वो मेल है कि फीमेल है, कल ये रेजोल्यूशन पास नहीं भी हो सकता था। पॉलिटिकली मैं नहीं बोल रहा हूँ, मैं पॉलिटिकली बोल रहा हूँ। वी स्टिल डोंट नो व्हाट द जेंडर इज, डिड दे वोट फॉर इट और डिड दे नॉट? एग्जैक्टली। अगर वो सिंसियर था, उनको सारे को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर वन बह क्या कि अश मसले ये लकन हुंद। एग्जैक्टली यम सात 27 पे वुनिक ताई कुन ति सात यमो बनो मुल्कस अकिस स्टेट, पत बनोक स्पेशल स्टेटस, पत बनोक प्राइम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर, पत बनोक सदर रियासत गवर्नर, गवर्नरस लेफ्टिनेंट गवर्नर, जो कुछ भी सख्तियां हुई, जब जब दिल्ली यम सात तिमन जरूरत पे पत ये नॉर्मलाइज करने खातर कह नफर तम सात आमुत नेशनल कॉन्फ्रेंस ब्रोट ब्रोट आमद आज हाउस में लड़ाई करने अकिस खिलाफ कह सत मगर तम पे सत वथान कत बात कर यमो कोर स्टेट हुडस पे गडनथ लुड़क इलेक्शन दबुक 307 खिलाफ रेजोल्यूशन, यमन त्रजो वोट कह खोसन, यमन त्रजो वोट कह नत गई बीजेपी मजबूत, यम अन रेजोल्यूशन यम रेटिफाई। सो रेजोल्यूशन ओनुक स्टेट हुडुक गडनथ उमर अब्दुल्ला सबन पन्निस कैबिनेटस में गो शाल है दिल बे सो रेजोल्यूशन है, सो विल ऑफ पीपल जम्मू कश्मीर कह। तम पे तुलन आज दोयम रेजोल्यूशन
یُس اَسہِ ریزولوشن گۄڈٕنِکۍ دۄہ ترٛوو تَتھ تھٲیِکھ قونوٗن تِم بی جے پی یس کوٚر نہٕ سۄ کوسچن کینٛہہ تۄہہِ کٔمۍ قونوٗن سان نیوٗوٕ 5 اگست کٔرِتھ مگر اَسہِ ہٲیِکھ قونوٗن کوسچن ہے تُہُنٛد ریزولوشن چھُ غلط یتھ منٛز کلیئرلی اوس ووٚنمُت 5 اگستس خلاف چھِ اَسہِ کوٚرمٕژ کتھ بیٚیہِ چھُ ووٚنمُت سپیشل سٹیٹس 370 35 دِیو سا واپس یِم چھِ منٛدچھان سُہ وننس یا کھوژان چھا یا صلاح چھکا برادری یِمن چھِ بیٚیہِ تِتھ کٔنۍ ہسٹورکلی یِم بٹریل چھِ انہوں نے وہی کیا نارملائز اس سچویشن کو کہ یُس یہِ مُلک بنیو یونین ٹیریٹری یہِ بنیو ڈسٹرکٹ اکھ منسپلٹی اکھ اتھ منسپلٹی منٛز چھُ میئر اکھ یہِ چھُ ونان پانس بہٕ چھُس چیف منسٹر یہِ چھُ خۄش دۄہس 10 ڈرس بدلاوان کٲشرٮ۪ن چھُ نار لوگمُت یہِ گوٚو گُر گلوانس حوالہٕ البتہ یہ فراڈ لوگ ہے میں آپ کو اس لیے بول رہا ہوں أسۍ ہٮ۪کو نہٕ کِہینۍ کٔرِتھ مگر لُکن پزِ اکاؤنٹیبلٹی اَسہِ تہِ ہیٚنۍ کھڑا روزُن 24 گنٹہٕ یِتھ کٔنۍ راتھ شور ووت کالہٕ أسۍ گٔے مجبوٗر ریزولوشن اننہٕ خٲطرٕ تتھ خٲطرٕ چھُ لُکن پانہٕ نیرُن خۄدا رٔچھِنۍ یہِ نارملایز گژھِ سچویشن پگہہ آسہِ نہٕ اَسہِ أسۍ آسو سٹیٹ لیس اَسہِ نیوٗکھ سورُے کینٛہہ امہِ پتہٕ چھُ یُتُے أسۍ ہٮ۪کو پریشر بِلڈ کٔرِتھ أسۍ ہٮ۪کو نہٕ کِہینۍ کٔرِتھ مگر یتھ اسمبلی منٛز پانی سڑک بجلی بے روزگٲری چھِ لیفٹنٹ گورنرن سانہِ کھۄتہٕ اصل دِژمٕژ نریگاہٕچ کامہِ سوچھ بھارتٕچ لیٹرین تِم بٲگرٲے بی جے پی ین سانہِ کھۄتہٕ اصل پٲٹھۍ یہ مسئلہ اس وقت سینٹیمنٹس کا ہے ایسپریشنز کا یمن چھِ 50 سیٹہٕ اس لیے چھِ سوال کٔرِو اَسہِ تہِ کٔرِو سوال اگر أسۍ غلطی کرو سجاد صٲبس تہِ خورشید صٲبس تہِ فیاض صٲبس تہِ نایک صٲبس تہِ شبیر کُلی صٲبس تہِ ایک ایک بندے پہ سوال کرو مگر 50 ممبرن تہِ بی جے پی کٮ۪ن 30 ممبرن تہِ اس لیے چھِ اَسہِ سٲری ییٚتٮ۪تھ وٕنکیٚس تانۍ سارنٕے گُزٲرِش کران کہِ لُکن پزِ سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ نیرُن وٕنکیٚس چھنہٕ الیکشن دٔلیٖل کینٛہہ کٕہٕنۍ الیکشن چھُنہٕ 5 ؤرین کوئی مسئلہ نہیں ہے اگر یہ ریزولوشن یُس آز اَسہِ ترٛوو پیپلز ریزولوشن لُکن ہُنٛد ریزولوشن اَسہِ کٔر رٲژ 2 بجہِ تانۍ راتھ لُکن سۭتۍ کتھ 2 بجہِ تانۍ تیوٗژاہ مشور لیکھٕکھ ہیٚیہِ اگر یہ ریزولوشن یم ایکسپٹ کرن أسۍ چھِ مانان یہِ چھِ نیشنل کانفرنس یہِ ییٖتیاہ نواز صبح پٮ۪ٹھ أسۍ کرو سپورٹ أسۍ نیرو یِمن سۭتۍ اَسہِ کوٚر یِہنٛدِس ویگ ریزولوشنس تہِ راتھ سپورٹ کیازِ بی جے پی کِس کُنہِ چیٖزس کرو نہٕ سپورٹ مگر آرٹیکل 370 35A سٹیٹ ہُڈ کٔرِنۍ مینشن اتھ منٛز سپیشل سٹیٹس کٔرِنۍ مینشن اتھ منٛز بیٚیہِ کٔرِنۍ 5 اگستس اسٹرانگیسٹ ورڈن منٛز کنڈیمنیشن باقی چھُنہٕ زیادٕ وَنُن کینٛہہ شُکریہ اس کے بعد اگر آپ اس ہاؤس میں ناکام ہوتے ہو نیشنل کانفرنس کو اس ٹیبل پہ لانے کے لیے کہ آپ اس جو آپ کے ہاتھ میں بل ہے اس کو پاس کرنے میں کیا آگے کیا لڑائی ہوگی؟ یہی ریزولوشن لوگوں کے پاس لے جائیں گے ہم نے ڈالا پبلک فورم میں اٹس اے پیپلز ریزولوشن لیٹ پیپل آف جموں اینڈ کشمیر کریٹ اوپینین اباؤٹ اٹ ہو گیا کہ 2 ریزولوشن تھے یہ اور وہ ایٹ لیسٹ وی کین ٹیل پیپل آف JNK that this was the resolution that people wanted and it was not put before the assembly. ایک اور اہم چیز وہ یہ ہے کہ جس وقت 5 اگست کا فیصلہ کیا گیا پورے اسٹیٹ میں کرفیو اس وقت نافذ ہوا کم سے کم کٲنٛسہِ چھنہٕ تمہِ ساتہٕ کانٛہہ ایکسپریس ہیوٚکمُت کتھ کٔرِتھ وٕنکیٚنس چھُ یہِ اگر یہِ ریزولوشن أسۍ وٕنکیٚنس اگر أسۍ 5 اگستُک فٲصلہٕ یُس زن چھُ اگر أسۍ تتھ کنڈیم کرو یہِ چھُ تیٚلہِ لُکن ہٕنٛز آواز کہِ یُس اَسہِ تمہِ ساتہٕ دبٲیِتھ تھٲیِتھ کٲنٛسہِ ہیوٚک نہٕ اکھ لفظ تہِ ؤنِتھ کِہینۍ شاید چھِ یِم لچھِ بز آواز تیٚلہِ کیا یہ لڑائی اس ہاؤس سے باہر آئے گی؟ کیا یہ بڑا لڑائی سیریز برم برم پت کرو